तो वहीं गृह मंत्री अनिल विज ने भी इस घटना की कड़ी निंदा की है। उन्होंने टीएमसी सांसद कल्याण बनर्जी को बर्खास्त करने की मांग की है। राष्ट्रपति जगदीप धनखड़ जी का जिस प्रकार से ममता बनर्जी के सांसद कल्याण बनर्जी ने अपमान किया है, मजाक उड़ाया है, वो बहुत निंदनीय है। उनकी राज्यसभा सदस्यता खत्म कर देनी चाहिए और उनको किसी चिड़ियाघर में भर्ती करा देना चाहिए।